आज आए आत्मा के स्थान पर देखा बहुत जबरदस्त बारिश होता है, बहुत जबरदस्त बारिश होता है। देखा कैमरा में देखा था कितना पानी है, चारों पानी हो गया बहुत। यहाँ तक कि धान रोपाई तो खाली पानी होता। अब धान रोपा जाई देखा जा भैया लोगों ने जहाँ जहाँ बारिश हो सकी तहाँ से कमेंट करिए जा। देखा तो ये भाई कौन कितना हिम्मत बा, कितना गया बा, कमेंट बताई कि हमारे ये बारिश होता, बरखा होता।